एक जंगल में एक चिड़िया अपने छोटे से घोंसले में रहती थी। उसके घोंसले में उसके दो छोटे छोटे बच्चे थे जो अभी उड़ना नहीं जानते थे। चिड़िया सुबह उनके जगने से पहले ही खाने की तलाश में निकल जाती थी। जब तक उसके बच्चे उठते वह दाना लेकर आ जाती और उनका पेट भर देती थी। चिड़िया अपने बच्चों से बहुत प्यार करती थी। धीरे धीरे बच्चे बड़े होने लगे। एक दिन चिड़िया ने अपने बच्चों को उड़ना सिखाया। अगले दिन उसने अपने एक बच्चे को धीरे से उड़ाया, फिर दूसरे को उड़ाया। दोनों धीरे धीरे उड़ना सीख गए। जब चिड़िया दोनों बच्चों को अपने साथ लेकर जाती और जंगल से तीनों दाना लेकर अपने घोंसले में आ जाते थे। इसी तरह समय बीत रहा था। कुछ सालों के बाद चिड़िया कमज़ोर होने लगी। जब वह अपने घोंसले में आराम करती और उसके दोनों बच्चे उसके लिए दाना लाते और उसे खिलाते थे। कुछ दिन बाद उसके बच्चे ने सोचा कि हमारी माँ तो अब किसी काम की नहीं रही, हम क्यों मेहनत करें उसे खाना खिलाते रहें। एक दिन दोनों बच्चों ने अपनी माँ को खाना लाने से मना कर दिया। बूढ़ी चिड़िया ने दोनों बच्चों को बहुत समझाया, लेकिन वे नहीं माने। अगले दिन दोनों बच्चों ने अपना अलग घोंसला बना लिया। जब चिड़िया पूरा दिन अपने बच्चों का इंतज़ार करती रहती है, लेकिन दोनों बच्चे वापस नहीं आते। अपने कमज़ोर शरीर के साथ चिड़िया उड़कर बच्चों को ढूंढने जाती है। वहाँ जाकर देखती है कि बच्चों ने नया घोंसला बना लिया। अपनी माँ को देखकर दोनों बच्चे गुस्सा हो जाते हैं और उसे भगा देते हैं। चिड़िया रोते हुए वापस आ जाती है। अपने घोंसले में बैठकर बीते दिनों को याद करती रहती है।